मित्रों, होम्योपैथिक में सर्दी, खांसी, फ्लू या इन्फ्लुएंजा, सड़ेखम के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें आप जो आँख में से पानी आता है तो आप यूफ्रेशिया ट्रीट कर सकते हैं होम्योपैथिक में। जो नाक में से पानी आता है तो एजेमसेपा ले सकते हैं। जो आपको ड्राई कफ रहता है तो ड्रोसिरा या रूमेक्स का प्रयोग कर सकते हैं। हाई ग्रेड फीवर आप हो जाता है तो आप इन्फ्लुएंजा है, बेलाडोना है, जेल्सिमम का उपयोग कर सकते हैं। बॉडी एक होता है तो आप रस्टॉक के साथ जेल्सम का उपयोग कर सकते हैं। कई बार बॉडी इतना स्टीप हो जाता है तो इप्यूरेरियम परफोरेटम दवा यूज़ कर सकते हैं। और सारा शरीर में जो जनरल वीकनेस लगता है तो आप फेरम फॉस 6 का उपयोग कर सकते हैं।